नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सूर्यदेव कुमार और आप देख रहे हैं सूर्यापन ऑफिशियल चैनल को। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी मोबाइल यदि धोखा से कहीं रखा जाती है और वो साइलेंट मोड में है तो आप उसे कितना भी फ़ोन कीजिएगा तो वो रिंग बजेगी नहीं, आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि ये मोबाइल हमारी कहाँ पे है। तो इसे आप रिंग बजाने के लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत होगी। उस ऐप को यदि आप अपने मोबाइल में रखते हैं तो आप किसी की मोबाइल से भी अपने मोबाइल की ट्रैक करके आप उसका साउंड ऑन करके बजा करके उसे आप वापस ले सकते हैं साइलेंट मोड में भी। तो चलिए जान लेते हैं वो कौन सी ऐप है। तो इस ऐप को बताने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि यदि आप मेरे चैनल पर न्यू आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे आप तक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले प्ले स्टोर को आपको ओपन करनी है और इसमें टाइप करनी है फाइंड मोबाइल। और जब आप फाइंड मोबाइल टाइप कीजिएगा तो उसके बाद आपको आ जाएगी फाइंड माई डिवाइस और गूगल LLC जो आपको नीचे में दिख रही होगी, और इसे आपको इंस्टॉल कर लेनी है। मेरी इसमें इंस्टॉल है तो चलिए मैं इसे ओपन करके आपको दिखाता हूँ। और देखिए ये मेरी आ चुकी है सूर्यापन ऑफिशियल और जो भी मेरी जीमेल आईडी है। और इस पर आप यदि अपने फ्रेंड्स को या किसी भी आदमी का आप देखना चाहते हैं उनकी मोबाइल कहीं रखा गया है या खो भी गया है, वो उससे भी आप ट्रैक कर सकते हैं इस एप्लीकेशन थ्रू। तो सिंग इन एज गेस्ट यानी इस पर क्लिक करके आप नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप किसी दूसरे का देख सकते हैं। यदि आपकी मोबाइल कहीं रखा चुकी है और उसमें भी आपका यही जीमेल आईडी लगा हुआ है जो जीमेल आईडी आपकी मोबाइल में है, तो आप इस पर कंटिन्यू आज अपने नेम, आपका नाम आ जाएगा जो भी होगा सूर्यापन। जैसे इस पर क्लिक करके आप अपनी दोनों मोबाइल में सेम जीमेल आईडी है तो आप इस पर क्लिक करके इस पर अपना पासवर्ड आप को डालना होगा। आपकी जीमेल आईडी की जो पासवर्ड है उसे डाल के आप देख लीजिए। चलिए तो मैं अपना पासवर्ड डाल लिया है और इसे सिंग इन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए ये आसानी से आ चुका है और देखिए ये आ चुका है। और इस पर आप जैसे मैं अभी 10 और जी चला रहा हूँ और देखिए ये आ चुका है कितनी % बैटरी है इसमें और ये मोबाइल कहाँ पे है जैसे देख लीजिए इन योर हैंड, यानी मेरे हैंड में हाथ में ही है ये मोबाइल। और जैसे कि दूसरे मोबाइल को यदि रिंग करना है, जैसे कि मान लीजिए ये वाली मोबाइल है हमारी और इसकी रिंग बैलून बजानी है, तो जैसे यहाँ पे प्ले साउंड है इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद साउंड वहाँ पे बजनी स्टार्ट हो जाएगी, साइलेंट होगी या कुछ भी, सिर्फ मोबाइल ऑन होनी चाहिए और साउंड बजनी स्टार्ट हो जाएगी। इस हिसाब से आप कर सकते हैं, आसानी से अपनी मोबाइल की ट्रैक कर सकते हैं। और कहीं धोखा से यदि आपकी रखी हुई मोबाइल है तो। और मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।